अयान को बारिश के दिनों में कागज की कश्तियां बनाना पसंद था। एक दिन इसने देखा कि एक उदास लड़का पार्क के इस पार से इसे देख रहा है। इसके कपड़े पुराने थे और उसके पास जूते नहीं थे। अयान ने चलते हुए इसे अपनी बेहतरीन कश्तियों में से एक दिया। लड़के का चेहरा खुशी से चमक उठा। शुक्रिया, इसने सरगोशी की। वो एक साथ बैठे गुरूब आफ्ताब तक खड्डों में कश्तियां तैरते रहे। जब अयान घर पहुंचा तो इसकी मां ने पूछा, तुम गैले और कैचर क्यों हो? वो मुस्कुराया, क्योंकि आज मैंने किसी को खुश किया है।